This is the future, man. क्या आप गेमिंग करना चाहते हैं 720p पे मीडियम से हाई सेटिंग्स पर और आपका बजट सिर्फ 20,000 रुपीज के आसपास है? अगर हाँ तो आप ये वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि आज हम इस वीडियो में एक ऐसा गेमिंग पीसी बनाएंगे 20,000 रुपए के अंदर जो कि सभी ई स्पोर्ट्स टाइटल को 75 प्लस फ्रेम्स पर आराम से चलाएगा और मॉडर्न गेम्स को भी 1080p मीडियम सेटिंग्स पर 45 fps या 720p हाई सेटिंग्स पे 60 fps पर बिल्कुल मक्खन की तरह चलाएगा। इस पीसी बिल्ड में हम कोई भी सेकंड हैंड पार्ट्स नहीं यूज करेंगे। अब देखो यारो, मैं जानता हूँ कि सेकंड हैंड पार्ट्स यूज करने से आपको सेम प्राइस रेंज में काफी पावरफुल गेमिंग पीसी मिल जाएगा, लेकिन आपको एक रिलायबल पीसी नहीं मिलेगा अगर आप सेकंड हैंड पीसी बिल्ड करते हैं। तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आप यही सोच रहे होंगे ना। तो देखो भाइयों, सबसे पहली बात तो ये होती है कि इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट लिमिटेड लाइफ की होती हैं और सेकंड हैंड पार्ट्स में तो हमें मालूम ही नहीं होता है कि उसके ओनर ने उसे कैसे यूज किया है, किस काम के लिए यूज किया है और कितना यूज किया है, राइट। सपोज करो कि कोई ग्राफिक्स कार्ड है जो कि सेकंड हैंड है और वो आपको सस्ते में मिल रहा है, तो एज्यूम करते हैं कि उसके ओनर ने सिर्फ 2 से 3 घंटे रोज गेमिंग के लिए उसे इस्तेमाल किया है, तो ये काफी अच्छा डील होगा। लेकिन अगर भाई उसी ग्राफिक्स कार्ड को 24 घंटे 7 दिन माइनिंग के लिए यूज किया गया हो, तो आप समझ ही सकते हैं कि उस जीपीयू की क्या हालत होगी। और पार्ट्स के ऊपर तो लिखा नहीं रहता है कि उसको कितना इस्तेमाल किया गया है, तो इसलिए मैं सेकंड हैंड पार्ट्स को अवॉइड करता हूँ। मैं मानता हूँ कि आपको कम यूज किए हुए पार्ट्स मिल सकते हैं अच्छे दाम में, लेकिन उसके चांसेस बहुत ज्यादा कम है क्योंकि ये इंडिया है और यहाँ पे पैसा वसूल इस्तेमाल किया जाता है। ये यूएस नहीं है कि यहाँ पे नया कोई जीपीयू आ गया तो पुराने वाले को सेल कर दो और नया जीपीयू बाय कर लो। यहाँ पर अच्छे से हर पीसी पार्ट्स की वाट लगाकर ज्यादा से ज्यादा प्राइस वसूल करने की कोशिश की जाती है। वही बात रही रिफर्बिश्ड पार्ट्स की, तो आप बिल्कुल उसे इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि वो एक तरह से नए ही होते हैं और आपको 1 साल की वारंटी भी मिल जाती है उनके साथ। तो बस अब बिना और बकबक किए चलिए पीसी बिल्ड आरंभ करते हैं। इतने लो बजट पीसी बिल्ड में 2 चीजें सबसे हार्ड होती हैं, सीपीयू और ग्राफिक्स कार्ड को चूज करना। तो चलिए शुरू करते हैं प्रोसेसर को पिक करके। तो सिंपल सी बात है कि ऐसे पीसी बिल्ड के लिए पेंटियम G4560 यूज किया जाता है, पर प्राइस इंक्रीज होने के बाद वो बजट से बाहर है। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे पेंटियम G4400 जो कि सिर्फ 3650 रुपीज में आपको वेदांत कंप्यूटर्स पर मिल जाएगी। वेदांत कंप्यूटर्स बिल्कुल ट्रस्टेबल है एमडी कंप्यूटर्स की तरह ही, तो कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप बिल्कुल भी आराम से आंख मूंद कर भी ट्रस्ट कर सकते हैं। तो क्या ये प्रोसेसर पेंटियम G4560 को रिप्लेस कर सकता है? बिल्कुल हाँ। करंट प्राइसिंग के हिसाब से पेंटियम G4400 बहुत ही अच्छा डील है। हाँ, मैं जानता हूँ कि ये प्रोसेसर हाइपर थ्रेडिंग सपोर्ट नहीं करता है, पर इस प्रोसेसर में परफॉर्मेंस डिफरेंस G4560 के मुकाबले मैक्स टू मैक्स 15 to 20% का है, वो भी अगर GTX 1060 के साथ पेयर किया जाए तो, जो कि ऑब्वियसली कोई करेगा नहीं। वहीं अगर GTX 1050 Ti यूज किया जाए तो परफॉर्मेंस डिफरेंस 10% पे आ जाएगा। वही अगर GT 1030 के साथ यूज किया जाए तो परफॉर्मेंस डिफरेंस ऑलमोस्ट ना के बराबर हो जाएगा। और पेंटियम G4560 की प्राइस काफी ज्यादा है इस वक्त। कहाँ 3650 रुपीज और कहाँ 6000 to 6500 रुपीज। तो ऑब्वियसली G4400 बेटर चॉइस है गेमिंग के लिए। वही रेंडरिंग वगैरह करते वक्त हाइपर थ्रेडिंग काम आता है और पेंटियम G4560 लगभग 30% फास्टर हो जाता है पेंटियम G4400 के मुकाबले। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये हाइपर थ्रेडिंग एक्चुअली क्या होता है तो कमेंट कीजिए, शायद मैं उस टॉपिक को भी कवर कर दूं। अगर स्पेक्स की बात करें तो इस प्रोसेसर में 2 कोर्स 2 थ्रेड्स है और इसकी क्लॉक स्पीड 3.3 गीगाहर्ट्ज है। पावर कंजम्पशन 51 वॉट्स है और लेवल 3 कैश 3 MB है। सिंपली चीप पीसी बिल्ड्स के लिए ये काफी अच्छा सीपीयू है। अगर आप GT 1030, GTX 1050 या फिर GTX 1050 Ti को भी इस्तेमाल करते हैं तो GTX 1050 Ti को ये प्रोसेसर थोड़ा बहुत बॉटलनेक करेगा, पर आपको कोई खास डिफरेंस नहीं दिखेगा। लेकिन अगर आप GTX 1050 Ti या GTX 1060 यूज करना चाहते तो कोई स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर लीजिए, जैसे कि Ryzen 3 1200 वगैरह। अब आते हैं हमारे अगले पार्ट पे जो कि है जीपीयू। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे Zotac GT 1030 जिसकी कीमत है 5150 रुपीज। ये ग्राफिक्स कार्ड कुछ खास तो नहीं है, पर 20,000 रुपीज के पीसी बिल्ड के लिए एक वरदान से कम भी नहीं है। स्पेक्स में इसके हम नहीं जाएंगे, तो अगर आपको इंटरेस्ट है इसके स्पेक्स में, स्क्रीन पर ये रही, आप पॉज करके देख सकते हैं। गेमिंग की बात करें तो आप GTA 5 को 720p हाई सेटिंग्स में 60 fps के आसपास पर खेल सकते हैं और वही 1080p मीडियम सेटिंग्स में भी 60 fps आपको मिल जाएगा। काउंटर स्ट्राइक में आप 120 प्लस fps एक्सपेक्ट कर सकते हैं 1080p हाई सेटिंग्स पे। ओवरवॉच को 1080p हाई सेटिंग्स पे 75 fps और असासिन्स क्रीड
वगैरह को भी आप 720p मीडियम सेटिंग्स में 60 FPS में मजे से खेल सकते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे अगले पार्ट पे, जो कि है मदरबोर्ड। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे MSI H110M Pro VH Plus, जो कि आपको 3760 रुपीज में पड़ेगी। अब देखो यारो, यही सबसे चीपेस्ट ऑप्शन था। AMD के मदरबोर्ड्स की यही तो खासियत रहती है कि उनके मदरबोर्ड्स काफी सस्ते होते हैं, वही इंटेल में ऐसा नहीं होता है। तो इंटेल को AMD से कुछ सीखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि इंटेल चीप मदरबोर्ड्स का ऑप्शन नहीं देता है, पर मतलब कि 3000 रुपीज के अंदर वाले मदरबोर्ड्स भी होने चाहिए लो बजट पीसी बिल्ड्स के लिए। चलिए बढ़ते हैं अगले पार्ट पे और बात करते हैं रैम के बारे में। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे क्रूशल 2133 मेगाहर्ट्ज 8GB DDR4 मेमोरी, जो कि आपको सिर्फ 4099 रुपीज में पड़ेगी। अब दोस्तों, अगर आपको करेंटली 8GB DDR4 रैम अगर सिर्फ 4000 रुपीज में दे रहा है कोई, तो फटाक से बाय कर लो, क्योंकि ये अल्ट्रा मेगा सुपर डील है आज के जमाने में। और 4GB में आजकल काम नहीं चलता है। मानता हूँ कि बहुत सारे गेम्स 4GB भी नहीं यूज कर पाते हैं, पर सेफ रहने के लिए 8GB से नीचे ना ले। और ये रैम स्टिक तो सिर्फ 4099 रुपीज में मिल रहा है। बस प्रॉब्लम ये कि ये 2400 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी वाला नहीं है ना। तो अपने आप से सवाल करो कि अगर 8GB 2400 मेगाहर्ट्ज की मेमोरी आपको 6000 रुपीज में मिल रही है, वही 8GB 2133 मेगाहर्ट्ज की मेमोरी आपको सिर्फ 4100 रुपीज में मिल रही है, तो आप क्या लेना पसंद करोगे? एक और सवाल पूछ लेना कि 2133 मेगाहर्ट्ज से 2400 मेगाहर्ट्ज कितना फास्ट होता है, और क्या कोई गेम में फायदा होगा? मेरे हिसाब से तो गेमिंग के लिहाज से दोनों में कोई ऑलमोस्ट फर्क नहीं है, बस एक कुछ ज्यादा ही महंगा है और दूसरा एक्सीलेंट वैल्यू है। वैसे भी फास्टर मेमोरी का सबसे ज्यादा फायदा राइजन के साथ होता है, इंटेल के साथ नहीं। अगर आप जानना चाहते हैं कि ऐसा क्यों होता है तो कमेंट करिए, मैं जरूर इसके ऊपर भी एक वीडियो बना ही दूंगा। अब आते हैं स्टोरेज डिवाइस पर। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे WD Blue 1TB इंटरनल हार्ड ड्राइव, जो कि आपको 3100 रुपीज में मिल जाएगी। सिंपल सी बात है कि इस हार्ड ड्राइव को हम सदियों से इस्तेमाल करते आ रहे हैं, कुछ नया आता ही नहीं है। ये हार्ड डिस्क फास्ट है, रिलायबल है, ट्रस्टेड ब्रांड से है और इसमें स्पेस काफी ज्यादा है 1 TB की। लेकिन अब कसम से इस हार्ड डिस्क को यूज कर करके और ऑलमोस्ट सभी पीसी बिल्ड्स में देख देख के मैं थक चुका हूँ। अब तो बहुत ही आम सा 7200 RPM वाली ड्राइव लगती है, पर क्या करे, यही बजट में है। अब बढ़ते हैं हमारे आखिरी पार्ट पर, जो कि है कंप्यूटर केस विद पावर सप्लाई। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे सर्कल डिजायर D2, जो कि आपको AMD कंप्यूटर्स पर 1870 रुपीज में मिल जाएगी। इस केस के अंदर 450 वॉट्स का पावर सप्लाई प्री इंस्टॉल्ड आता है, और क्योंकि हमारा कंप्यूटर 150 वॉट से ज्यादा जूस नहीं लेगा, तो हमें अलग से कोई पावर सप्लाई लेने की जरूरत नहीं है। बहुत ही एवरेज सा केस है ये। एयर फ्लो इसका इतना अच्छा नहीं है, पर हीट होने के लिए पीसी पार्ट्स को बहुत ही पावर हंग्री होना पड़ता है। और यहाँ पे तो पूरे पीसी का कंजप्शन सिर्फ 150 वॉट्स के आसपास ही है, तो एयर फ्लो की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो अगर हम सभी पीसी पार्ट्स की प्राइसेस को ऐड कर दे तो 21,619 रुपीज हमारे पीसी की कीमत हो जाती है। लेकिन अगर आप 4GB का रैम यूज करते हैं और 500GB का हार्ड डिस्क यूज करते हैं, तो 20,000 रुपीज के अंदर ही काम हो जाएगा। लेकिन मैं ऐसे रेकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि सिर्फ 1690 रुपीज एक्स्ट्रा स्पेंड करने पर आपको स्मूथ परफॉर्मेंस मिल जाएगा और एक्स्ट्रा स्पेस भी मिल जाएगा। बाकी आपकी मर्जी है, जो करना है वो कीजिए। तो इसी के साथ पीसी बिल्ड खत्म होता है। अगर आपको लगा कि मैं सब्सक्राइब करने के लायक हूँ तो जरूर कीजिए, और बाजू वाले घंटे को भी साथ में हिलाना बिल्कुल ना भूलिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें, कुछ सवाल जवाब करना हो तो कमेंट करें, और सोशल मीडिया पे भी फॉलो कीजिए। और अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए Amazon लिंक से आप शॉपिंग भी कर सकते हैं, नहीं तो आप वीडियो को एंड तक देखकर भी चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। अब मैं इजाजत चाहूंगा, मिलेंगे अगले वीडियो में। बाय बाय।